एक सबक पाकिस्तानी सफारतकार ने एक न्यूज़ टेलीविज़न शो में अतराफ़ किया कि 26 फरवरी 2019 को भारत की जानब से बालाकोट के फजाई हमले में तीन सौ दहशत हलाक हो गए थे सबक पाकिस्तानी आगा हिलाली, जो दाखिला बाकायदगी से टी वी मुबाशों में पाक फौज का साथ देने के लिए जाने जाते हैं का दावा उस वक्त इस्लामाबाद की तरफ से दायर सिफर हिलाकतों के दावे के बरखिलाफ़ है खैबर पख्तानवा के सूबा बालाकोट में जैश मोहम्मद के दहशत गर्दों के तरबियती कैंपों पर हिंदुस्तानी फजाइयों के फजाई हमले के फौरा बाद ही पाकिस्तान ने अपनी इज्जत बचाने के इकदाम के तौर पर दहशत गर्दों की मौजूदगी को तस्लीम करने से इनकार कर दिया था जो इस फजाई हमले में मारे गए थे हिलाली ने मजीद कहा कि हिंदुस्तान ने बैनी सरह तबूर करते हुए एक ऐसी हरकत की जिसमें कम अज़ कम तीन सौ अफराद की हराकत की इतला मिली हमारा हदफ इनसे मुख्तलफ था हमने उनके हाई कमान को निशाना बनाया यह हमारा जायज़ हदफ था क्योंकि वो फौज के जवान हैं हमने लाशरी तौर पर कबूल किया कि सर्जिकल स्ट्राइक जो एक महदूद कार्रवाई थी उसके नतीजे में किसी किस्म का जानी नुकसान नहीं हुआ अब हमने लाशरी तौर पर उन्हें बताया है कि जो कुछ भी वो करेंगे हम सिर्फ इतना ही करेंगे और आगे नहीं बढ़ेंगे